अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक-ठाक। तो मैंने आपसे लास्ट व्लॉग शेयर किया था जिसमें हमने सारे राग जो है वो वॉश किए थे। कारपेट का तो मैंने अभी आपसे शेयर नहीं किया और ये नेक्स्ट डे का क्लिप है, तो मैंने कहा चलो ये मैं जो मैट्स वगैरह जो फ्रंट डोर के आगे या सारे यूज़ होते हैं उनको भी मैं वॉश कर लूँ। वैसे तो ये इंडोर भी वॉश करे तो इजीली ड्राई हो जाते हैं, लेकिन फिर वेदर अच्छा था तो मैंने कहा चलो बाहर इनको देसी तरीके से वॉश करती हूँ और फिर ये बहुत ज़्यादा अच्छे वॉश हो जाएंगे। तो वैसे ये है कि जब हमारे घर में गेस्ट आते हैं तो मैं ये वाले मैट्स यूज़ नहीं करती। मैंने सारे वो एक्स्ट्रा रखे हुए हैं, जो भी मैट्स घर में या टॉवल यूज़ होते हैं गेस्ट के आने पे वो मैं यूज़ नहीं करती। तो ये है कि बाहर धोने से फिर इनकी अच्छी तरह से क्लीनिंग होगी। तो लास्ट ईयर हम ये गज़ीबो उतारने वाले थे क्योंकि ये काफ़ी ख़राब हो गया है और हमने कहा था कि शेड से मैचिंग जो है वो वुड का लगाते हैं, लेकिन वही कहते हैं जो भी चीज़ घर में होती है, अम्मी कहते थे कि वो किसी न किसी वक़्त पे काम आ जाती है। तो अब इस दफ़ा हमने रग वॉश किए और ये वाले मैंने मैट वॉश किए तो ये हमारे काफ़ी काम आया। वैसे तो ये है कि ड्राई रैक भी है, लेकिन फिर वो बाहर लाना करना तो इस पे मैंने डाल दिए। अब काफ़ी रात का टाइम हो रहा है, आफ्टरनून से भी ऊपर का टाइम, क्योंकि डे टाइम फिर काफ़ी बिज़ी होते हैं और भी काफ़ी काम होते हैं और आफ्टरनून में मुझे थोड़ा-सा टाइम मिला तो मैंने कहा चलो ये वॉश करती हूँ। तो आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ आपको ये भी दिखाऊँगी कि सोफ़ा आप घर में कैसे ईज़िली क्लीन कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कनाडा में वेदर पहले ये है कि इस साल काफ़ी हॉट रहा है, ये आपको पास में एसी चलता हुआ भी नज़र आ रहा होगा। तो इसका हमने काफ़ी फ़ायदा उठाया, लेकिन अब जाके ये है कि वेदर चेंज होना शुरू हो गया। अब सुबह के टाइम पे भी थोड़ी कोल्ड होती है और रात को भी कोल्ड होती है। और ये आगे मेरे हस्बैंड जो है वो टाइल लगा रहे हैं। बस ये है कि कोई ना कोई काम वो हम शुरू किए ही रखते हैं। तो मैंने कहा इतना काम किया है, फिर ज़ाहिर है जब हम अपनी जो रूटीन होती है ना उससे हट के काम करते हैं, तो फिर थकावट भी काफ़ी हो जाती है और वेदर भी अब ऐसे चल रहा है। तो मैंने कहा ये वाला बनाती हूँ, इसको सूजी की चाय या जो मर्ज़ी बोल ले। अब जाके काफ़ी चीज़ें आ गई हैं, लेकिन जब हम छोटे थे तो हमारे घरों में सर्दी के मौसम में यही 2 चीज़ें बनती थी। इशा की नमाज़ जब पढ़ के आते थे ना, जब किसी को फ्लू, नज़ला ज़ुकाम होता था या सर्दी होती थी, तो यही सूजी वाली चाय बोल लें इसको, ये बनती थी और इसके अलावा बस यखनी, ये 2 चीज़ें शुरू से जब कोई बीमार होता था तो घर में बनती थी। तो इसका बड़ा सिंपल सा तरीका है, देसी घी डाला है, उसमें थोड़ी-सी सूजी डालनी है। ये क्योंकि पतली चाय की तरह बनती है, इसलिए इसमें सूजी कम जाती है। जो हलवा होता है उसकी मेज़रमेंट और होती है और ये जो होती है इसकी और होती है और इसका जायका इतना ज़बरदस्त होता है, जो लोग इसको पीने के शौकीन हैं, जो पी सकते हैं, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। और बस इसमें ब्राउन शुगर यूज़ कर लें, व्हाइट शुगर से ये है कि परहेज़ करें, बिल्कुल बल्कि घर में लाएँ ही ना। मैं सम टाइम किसी मीठे के लिए ले आती हूँ, लेकिन मैं यूज़ बहुत कम करती हूँ, ज़्यादातर मैं गुड़ और ब्राउन शुगर ही यूज़ करती हूँ। बस सूजी को भूना और फिर उसमें जितनी आपने पतली रखनी है, अपने अंदाज़े से पानी डालें और गुड़ डाला है और बस इसको मैंने हल्की आँच पे करके कवर करके रख दिया है। और ये लेट नाइट का टाइम है और अहमद ने बोला कि इसने पोटैटो चिप्स खाने हैं, तो वो माँ ही क्या जो ख्वाहिश पूरी ना करे, मैंने पास में फिर वो भी रख लिए। तो ये देखें ये बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ये रेडी है। आपने जितनी अपने हिसाब से इसको पतली या थिक रखना है आप इसको रख सकते हैं और जो मर्ज़ी इसमें डाल लें मेवा जात जो आपको अच्छे लगते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। अगर स्किप करने हैं तो स्किप भी कर लें। बस इसका ये है कि इसको आपने चाय की तरह गरम-गरम पीना है, ठंडा पीने का फ़ायदा नहीं है और इससे फिर ये है कि फ्लू में या जैसे खाँसी हो तो इससे काफ़ी आराम आता है और फिर ये है कि जिस्म को थोड़ी-सी ताकत भी मिल जाती है। तो बस मैं और मेरे हस्बैंड ही पिएँगे, बच्चे तो बिल्कुल देखते भी नहीं हैं, वो इन चीज़ों के कब यूज़्ड हुए हैं। तो हमने तो बचपन में इस तरह की चीज़ें खाई हैं, हमें बहुत अच्छी लगती हैं। ये नेक्स्ट डे का क्लिप है मैगी फ्रेश को थोड़ी-सी मैंने ग्रोसरी लानी थी, तो बस स्नैक्स वगैरह मैंने लाने थे क्योंकि अब बच्चों के काफ़ी प्लान्स हैं, वो एवरीडे कहीं न कहीं जा रहे हैं, छुट्टियों का एंड होने वाला है।
तो फिर आपको पता है जब हम जाते हैं तो फिर देखे देखे हमें काफ़ी चीज़ें नज़र आ जाती हैं। तो मैंने कहा कास्को जाऊंगी स्कूल लगने से पहले और फिर उधर से ग्रोसरी करूंगी, लेकिन फिलहाल जो थोड़ी बहुत चीज़ें ख़त्म थी वो फिर मैं इधर से ले आई थी। तो ये आपको नज़र आ रही हैं सारी जो घर में ज़ाहिर है कि ज़रूरत की छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, और सम टाइम ऐसे होता है कि कोई चीज़ घर में होती भी है फिर भी मैं जाऊं तो मैं एक्स्ट्रा ले आती हूँ। तो इसके बाद ये है कि मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने सोफ़े कैसे क्लीन किए, इससे आपको भी आइडिया मिल जाएगा। तो बड़े बड़े अच्छे तरीके से ये है कि सोफ़े वॉश हो गए थे। बस ये जो थोड़ी बहुत चीज़ें हैं ये सारी आपको नज़र आ रही हैं, ये बाकी इसके अंदर ही हैं, मैंने सारी निकाली नहीं है क्योंकि रात का टाइम हो रहा था, अभी खाना भी रेडी करना था, तो फिर जल्दी जल्दी से मैंने आपके लिए एक क्लिप ले लिया। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, इशाल ने बच्चों का ज़्यादा होता है, बच्चे इशाल ने ये है कि लोडेड ये चिकन फ्राई जो है ये रेडी कर दिए। शुक्र है अल्लाह का, हमने काफ़ी काम ख़त्म किए। तो अभी दरवाज़े पे बेल हुई है, मैं आई हूँ तो ये डिलीवरी आई है। ये मेरे हस्बैंड ने कोई टूल ऑर्डर किया घर के लिए। तो कौन कौन मेरे से एग्री करेगा कि हम औरतों का तो नाम बदनाम है, लेकिन मेरे हाल में जो हस्बैंड है ना वो ज़्यादा ऑर्डर करते हैं। इनकी ना जो जो हस्बैंड घर का काम करते हैं ना, फिर इनके घर के चीज़ों से मुतल्लक काफ़ी इनके ऑर्डर होते हैं। तो मैंने इसको ऐसे ही रख दिया, मैंने कहा वो खुद ही खोलेंगे, ये मेरे काम की चीज़ नहीं है। और अभी हम आए हैं कैनेडा वंडरलैंड में। कैनेडा वंडरलैंड जो है वो बच्चों के लिए बहुत अच्छी अच्छी जगह है। इसमें बहुत बड़ी-बड़ी राइड है, और ये है ये कनाडा का लार्जेस्ट अम्यूज़मेंट पार्क है। तो बच्चे हर साल इधर जाते हैं। मैंने आपके लिए थोड़ी-सी वीडियो बनाई है कि आपको दिखा सकूँ इधर का। तो इधर जब हम गए तो उस दिन रेन भी थी। लास्ट ईयर भी हम गए तो उधर रेन थी, लेकिन ये है कि बहुत ज़्यादा रेन हो तो फिर ये थोड़ी देर के लिए राइड बंद करते हैं, लेकिन जब रेन ख़त्म हो जाती है तो फिर उसी वक़्त दोबारा खोल देते हैं। तो इस दिन भी सारा दिन हल्की-हल्की बारिश थी, लेकिन बच्चों ने बहुत एन्जॉय किया। तो बच्चों के लिहाज से ये बहुत अच्छी जगह है, और इस साल तो ये कि इधर एक नई राइड लगी है जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे इधर जाने के लिए। कनाडा वंडरलैंड में जो न्यू राइड आई है, उस एक राइड पे बच्चों को राइड लेने के लिए 3 घंटे लाइन में वेट करना पड़ा। लेकिन बच्चे गए ही उसी वजह से थे, और ज़ाहिर है बच्चों को शौक भी बहुत ज़्यादा होता है। बच्चों को तो डेली भी इधर ले जाए ना तो बच्चे निकलने का नाम नहीं लेते। तो अब हो गया रात, हम जाने लगे हैं घर। मैंने छोटी सी वीडियो आपके लिए बनाई है। अगर आपने इसका तफसीलन व्लॉग देखना हो तो मैंने लास्ट ईयर अपने चैनल पे अपलोड किया था। वो बहुत अच्छी वीडियो है, वो आप देख सकते हैं। तो रास्ते में ये, और एक और बात कि कनाडा वंडरलैंड की जो राइड लेना है ना वो हम लोगों के बस की बात नहीं। कुछ राइड्स बहुत अच्छी हैं जो हम ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर राइड्स जो है लेना हर किसी के बस की बात नहीं है। उधर एक मैन को मैंने देखा कि जब वो राइड से उतरा तो उसके दोनों हाथ भी कांप रहे थे, टांगे भी, और उसकी जो वाइफ है उसने उसको पकड़ा हुआ था। तो इस ये जो राइड है ना उधर की, बस अल्लाह खैर रखे। लेकिन बच्चे जो है अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे नहीं डरते, बच्चों को बहुत शौक होता है।
तो फिर रास्ते से हमने मैरी ब्राउन पिक कर लिया, बच्चों को उधर से हमने पिज़्ज़ा खिला दिया था। और जब बच्चे राइड ले रहे होते हैं उनको फिर भूख भी कम लगती है, और हम जो देसी हैं अल्हम्दुलिल्लाह जब तक घर का बना हुआ खाना ना खाएं हमें तसल्ली नहीं होती। और दाल चावल एक ऐसी चीज़ है जो ऑल टाइम फेवरेट भी होती है और बहुत जल्दी भी बन जाती है। जब मैं छोटी होती थी मैं कभी दाल चावल नहीं खाती थी, ना मेरे अब्बू खाते थे, लेकिन मेरी अम्मी को ये बहुत पसंद है। लेकिन वक़्त के साथ-साथ अब ये मुझे इतने अच्छे लगना शुरू हो गए हैं कि मुझे लगता है सबसे ये मेरे फ़ेवरेट हो चुके हैं। तो अभी हम खा ले खाना, मैं आपको आगे जाके एक छोटा-सा क्लिप दिखाती हूँ। कल मैं अहमद को लेने गई तो रास्ते में मेरी आँखों के सामने लेफ्ट टर्न लेते हुए इतना बुरा एक्सीडेंट हुआ। मैं ये स्टॉप साइन पे खड़ी थी, रेड लाइट पे, और दूसरी 2 गाड़ियाँ इतनी बैडली हिट हुई, तो कोई पता नहीं होता। अल्लाह ताला सबको ये है कि खैरो खैरियत से रखे, आफ़ियत से रखे। सम टाइम ये होता है कि हमारी गलती नहीं भी होती, दूसरे से हो जाती है, या जैसे भी हो, तो बस अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। साथ में ये मैं मैंगो लेके आई थी, मैंने मैंगो स्मूथी बना ली। ज़ाहिर है दाल-चावल के साथ कोई ना कोई ड्रिंक जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ वो क्लिप और आप मेरे साथ देखना। मुझे दीजिए इजाज़त, आपको वीडियो अच्छी लगे आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपके छोटे-छोटे कमेंट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो तभी मैं आपके लिए अच्छी-अच्छी वीडियोज़ लेके आऊँगी। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक फ़ी अमान अल्लाह।